नमस्कार दोस्तों, GGM7 न्यूज में आपका स्वागत है। आशा करते हैं कि आपको हमारी वीडियो पसंद आती होंगी। आप लोग हमारी वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक व शेयर कीजिए। खबर चंडीगढ़ से है। गुड़गांव से हिसार जाने वाले यात्रियों के लिए अब खुशखबरी। जल्द ही एक DMU ट्रेन जो दिल्ली से रेवाड़ी चलती है वह हिसार तक जाया करेगी, जिससे काफी लोगों को फायदा हुआ करेगा। हजारों व्यक्ति जो गुड़गांव से हिसार और हिसार से गुड़गांव आते जाते हैं उनको बहुत ही ज्यादा फायदा होगा। जिन यात्रियों को पहले हिसार जाने के लिए रेवाड़ी, दिल्ली और बहादुरगढ़ का सहारा लेना पड़ता था, अब वो सीधे ही यहाँ गुड़गांव से ट्रेन में बैठेंगे और दादरी, भिवानी, हिसार जा सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप हमारे GGM7 न्यूज के साथ जुड़े रहें। आपको हम नए नए वीडियो और नई नई खबरें आपको देते रहेंगे, तरोताजा हमेशा। नमस्कार दोस्तों।